न्यूज प्रहर के प्रायोजक हैं मोबाइल हॉस्पिटल बीएन घाटी वृंदावन रेसिडेंसी ब्लेस हॉस्पिटल विघ्नेश्वरा मार्बल श्री जानकी स्टोर एब्रोज आसोसो नॉर्थ पॉइंट स्कूल श्री बालाजी फैशन बर्दवान से निकलने के दौरान ममता बनर्जी के कार का हादसा जोरदार ब्रेक लगाने के कारण मुख्यमंत्री हुई घायल मैंने पूरा मुड़े ही जीता मुखानी कोयला खदानों के निजीकरण सहित अन्य मांगों के समर्थन में ईसीएल मुख्यालय के सामने सीटू का प्रदर्शन लोकसभा चुनाव से पहले बीजेपी टीएमसी में भिड़न भाजयुमो और टीएमवाईसी लगा रहे एक दूसरे पर आरोप अब अवैध कोयला उत्खनन के विरोध में उतरे आम लोग 87 नंबर वार्ड के स्थानीयों ने थाना में सौंपा ज्ञापन मुख्यमंत्री ममता बनर्जी बर्दवान से लौटते समय कार चालक द्वारा अचानक ब्रेक लगाए जाने से चोटिल हो गई हालांकि उनकी चोट गंभीर नहीं बताई जा रही मुख्यमंत्री बुधवार को कोलकाता से हेलीकॉप्टर से बर्दवान से प्रशासनिक बैठक करने आई थी लेकिन खराब मौसम के कारण वह हेलीकॉप्टर के बजाय कार से कोलकाता के लिए रवाना हुई पुलिस सूत्रों के मुताबिक जब कार जीटी रोड पर थी तो ड्राइवर ने अचानक ब्रेक मार दिया कुहासा और बारिश के कारण चालक ने ऐसा किया इस कारण मुख्यमंत्री का सर विंड स्क्रीन से टकरा गया लोगों ने देखा कि चोट लगने के बाद सीएम ने सिर पर रुमाल रखा था हालांकि पुलिस का दावा है कि चोट गंभीर नहीं है इसके बाद ममता बनर्जी शाम कोलकाता के राजभवन में राजपाल से मिलने पहुंची यहां उन्होंने इस हादसे के बारे में बातचीत करते हुए घटना के बारे में विस्तृत जानकारी दी साथ ही ममता ने कहा कि पुलिस इस मामले की जांच भी करेगी हम जानी ना एक कोनो गाड़ी हमने देखते पाई ना गाड़ीटा की हम लोग विरोध छिलाम धरो हम एकटा गोली दिए विरोध छि तो और ओई गाड़ीटा प्राय 200 स्पीडे जाछिलो जेते जेते মানে আমাকে গাড়িটা প্রায় ড্যাশই করে দিত এবং গাড়ি মানে পুরো মরেই যেতাম ওখানে ওখানে আমার যে ড্রাইভার ছিল পুলিশে আমার যে ড্রাইভ করছিল সে কারণ আমাদের তো হেলিকপ্টারে আসার কথা ছিল আমরা আসেনি ওয়েদারের জন্য ও সঙ্গে সঙ্গে ব্রেকটা কষে এবং বুদ্ধিমানের কাজ করে ব্রেকটা কষেছে ব্রেকটা যখন কষেছে আমার পুরো ড্যাশবোর্ডটা এসে মাথায় লেগেছে আর তখন একটা কনকাশন হয়েছে এবং কিছুটা রক্তও পড়েছে এবং কিছু ফুলেও আছে এখন যখন সারা মাথাটায় পেন হচ্ছে তাই নিয়ে আমি কাজ করে গেলাম এখন কথা হচ্ছে যে গাড়িটা যদি কাঁচটা খোলা ছিল আমার কারণ আমি পাবলিক মিট করতে করতে আসি যখন লোক দাঁড়িয়ে থাকে কাঁচটা যদি বন্ধ থাকতো তাহলে ওই ড্যাশবোর্ডটা কাঁচ শুদ্ধ পুরো আমার সারা শরীরে যুক্ত হয়ে যেত এবং গাড়িটা কিন্তু চুরমার হয়ে যেত ওই ব্রেকটা কষে ছিল বলে কোনো রকম এক সেকেন্ডের জন্য হয়তো বলতে পারো মানুষের আশীর্বাদে বেঁচেছি এখন আমার মাথাটা ভীষণ টনটন করছে যন্ত্রণাও করছে আমি ওষুধ খেয়েছি কিন্তু আমার ভীষণ ঠান্ডা লাগছে এবং গা বমি বমি করছে তাই আমি একটু বাড়ি যাচ্ছি এগুলো দেখো অনেকে অনেক সময় মিসইউজও করে কারো কারো গাড়ি বলে এগুলো তোমরা তো দেখেছো বিএসএফ এর ড্রেস পরে আমার বাড়ি চলে গেছিলো আমার মনে হয় এটা পুলিশ ইনভেস্টিগেশন করুক মানে ল উইল টেক ইটস ওন কোর্স পুলিশ ইনভেস্টিগেশন করে দেখুক আমি এক্ষুনি কোনো কথা বলতে চাই না लोकसभा चुनाव का बिगुल बजने से पहले ही इंडिया गठबंधन को बड़ा झटका लगा ममता बनर्जी अकेले ही लड़ेंगी लोकसभा चुनाव पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी ने साफ कर दिया है कि वह सीट शेयरिंग नहीं करने वाली है और अकेले चुनाव में उतरेंगी ममता बनर्जी ने कहा कि कांग्रेस ने उन्हें भारत जोड़ो न्याय यात्रा के बंगाल दौरे के संबंध में भी जानकारी नहीं दी है और जो भी प्रस्ताव टीएमसी ने उनके सामने रखा उसे ठुकरा दिया गया इसलिए वह अकेले चुनाव लड़ेंगी কারোর সাথে আমার কোনো কথা হয়নি এবং আমি তখন থেকে আমাদের দল সিদ্ধান্ত নিয়েছে আমরা বাংলায় একা চলব ইভেন ওরা যে আজ থেকে র্যালি করেছে আমাদের একবার অ্যাজ এ ম্যাটার অফ কার্সি আমি ইন্ডিয়ার অ্যালায়েন্স আমাকে একবার জানিয়েছে দিদি আপনার রাজ্যে যাচ্ছি না জানাইনি সুতরাং আমার সাথে কোনো সম্পর্ক নেই বাংলার ব্যাপারে অল ইন্ডিয়ায় কী করবো না করবো আপনার ইলেকশন ভাববো আমরা সেকুলার পার্টি আমরা বিজেপিকে হারানোর জন্য যা করার কিন্তু এখন কোনো চর্চা নেই মিথ্যে কথা অ্যাবসলুটলি রং মিথ্যেটা আমি বলবো না বলতে অ্যাবসলুটলি রং কোনো কোনো কাগজ এটাকে নিয়ে পলিটিক্স করছে এটা রং আর একটা কথা বলতে কাজল চেপকে নিয়ে অনেকে পলিটিক্স করছে ও তো জেলা পরিষদের সভাপতি আছে আর ওকেও তুমি দায়িত্ব আছে নাটুনকে তুলতে আসছে এত মিথ্যে কথা আপনারা কেন বলবেন কেন লিখবেন দিদি জোটে থাকবেন কি কারো নিজের একার নয়
রিজিওনাল পার্টিগুলো আমরা একটা মামলা তো করেছি, 300 সিটে একা লড়াই করুক, রিজিওনাল পার্টি বাদ বাকি সিটে লড়াই করবে, সেখানে ইন্টারফেয়ার করবে না, সেখানে এরা যদি ইন্টারফেয়ার করে তাহলে সেখানে আমরা বুঝবো অন্যরকম। कोयला खदानों के निजीकरण के विरोध तथा कोयला श्रमिकों की लंबित मांगों को लेकर शाकतुड़िया स्थित ECL के मुख्यालय के सामने सीटू द्वारा प्रदर्शन किया गया। इस मौके पर सीटू के राष्ट्रीय महासचिव तपन सेन, ऑल इंडिया कोल वर्क्स फेडरेशन के सचिव DD रामानंदन के अलावा वंश गोपाल चौधरी, अरूप चटर्जी समेत कई वामपंथी नेता मौजूद थे। इस दिन विरोध प्रदर्शन के बाद ECL मुख्यालय के अधिकारियों को ज्ञापन सौंपा गया। इसके साथ ही सीटू द्वारा आगामी 16 फरवरी को देशव्यापी चक्का जाम का आह्वान किया गया, इसे सफल बनाने का आह्वान किया गया। ऑल इंडिया लेवल पर हम लोगों ने दस्तखत किया है, एग्री किया है, उसको यहाँ इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रहा है। जैसे कि कोई आदमी मर जाता है तो उसको एक एम्प्लॉयमेंट देना है, यहाँ देखा जा रहा है कि चार चार पाँच पाँच साल से एम्प्लॉयमेंट बंद है। इस तरह का अनेक मुद्दा है, वही आज मेमोरेंडम में दोनों यूनियन सीटू को मिल के दे रहे हैं। साथ साथ आज हम लोगों के सामने एक सबसे बड़ा खतरा आया है, जो हम बता रहे थे अभी, MDO टोटल कोयला उद्योग को निजीकरण की ओर ले जाने का साजिश चल रहा है। उसके खिलाफ भारत का BMS को छोड़ के तमाम यूनियन जो है उसके लड़ाई का तैयारी कर रहे हैं। 16 तारीख को लड़ाई शुरू होगा, आने वाला दिन में उस लड़ाई को एक अंजाम में पहुंचाएंगे और इस MDO और रेवेन्यू शेयरिंग मॉडल को पीछे ढकेलने का काम हम लोग करेंगे। कोयला मजदूरों में ताकत है, जज्बा है। स्थित प्रतिष्ठित अंग्रेजी माध्यम के आसोसो नॉर्थ पॉइंट स्कूल में नर्सरी से क्लास 9वीं और 11वीं के लिए प्रवेश खुला है। ऑनलाइन नामांकन की भी सुविधा। स्कूल में सारी आधुनिक सुविधाएं उपलब्ध हैं। एयर कंडीशन कंप्यूटर लैब, एयर कंडीशन ऑडिटोरियम, स्विमिंग पूल, पूरे स्कूल कैंपस में CCTV निगरानी, स्कूल ट्रांसपोर्ट की भी सुविधा। संपर्क करें आसोसो नॉर्थ पॉइंट स्कूल में। आसनसोल में बेहतर चिकित्सा सेवा के लिए पधारे ब्लेस हॉस्पिटल, एक ऐसा आधुनिक अस्पताल जहां आपको मिलेंगे सर्जरी और स्त्री रोग संबंधी इलाजों की उत्कृष्ट सुविधा। ब्लेस हॉस्पिटल जो है लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वाले चिकित्सा उपकरणों से लैस। ब्लेस हॉस्पिटल यानी पैशन फॉर एक्सीलेंस, ज्योति नगर नियर वेबल पार्क आसनसोल 3। के घर को शानदार बनाने के लिए पधारे दक्षिण बंगाल की सबसे बड़े मार्बल शोरूम विघ्नेश्वरा मार्बल्स में। यहाँ मिलेगा इटालियन मार्बल का विविध और विशाल भंडार, साथ ही आप पाएंगे ग्रेनाइट का ह्यूज स्टॉक। यहाँ आपको मिलेगा सुंदर और आकर्षक हैंडीक्राफ्ट आइटम, मार्बल की मूर्तियाँ और मंदिर, बाथरूम फिटिंग के नए नए कलेक्शन। हमारे शोरूम में है सुमानी स्टूडियो, जहाँ मिलेगी सुमानी स्टाइल की लेटेस्ट डिजाइन। तो पधारे विघ्नेश्वरा मार्बल, घाघरवड़ी मंदिर के विपरीत, NH2 आसुसो। इस त्योहारी सीजन में मोबाइल हॉस्पिटल लेकर आया है उपहारों का खजाना। मोबाइल हॉस्पिटल से खरीदे मोबाइल और पाए विशेष छूट, साथ ही उपहार भी। हर कंपनी के सभी तरह के मोबाइल उपलब्ध है मोबाइल हॉस्पिटल में, फाइनेंस की सुविधा के साथ। तो फिर देर क्यों, जल्द पधारे मोबाइल हॉस्पिटल, लोअर चेली डंगाल, आसनसोल। आसनसोल में विवाह की खरीदारी यानी BN घाटी आपके जीवन के सबसे सुंदर पलों का साथ निभाए। BN घाटी विवाह के लिए बनारसी साड़ियों का विशाल भंडार। BN घाटी पुरुषों के लिए आकर्षक डिजाइन वाली शेरवानी सूट, स्टाइलिश कुर्ता का कलेक्शन, युक्तियों के लिए बारीक कढ़ाईदार लहंगा चोली इत्यादि, यानी वन स्टॉप शॉपिंग डेस्टिनेशन फॉर ऑल वेडिंग सीजन। आसनसोल ही नहीं, दक्षिण बंगाल में 70 सालों का सबसे प्रतिष्ठित वस्त्र विक्रेता BN घाटी, GT रोड, आसनसोल।
लोकसभा चुनाव के पहले शिल्पांचल में राजनीतिक हिंसा का दौर शुरू हो चुका है। आज बीसी कॉलेज के पास युवा मोर्चा के नमो नव मतदाता कैंप के दौरान भाजयुमो और टीएमवाईसी कार्यकर्ताओं में हिंसक झड़प से तनाव फैल गया। दोनों ही एक दूसरे पर हमले का आरोप लगा रहे हैं। हमले में घायल दोनों ओर के कार्यकर्ताओं को इलाज के लिए जिला अस्पताल ले जाया गया। अस्पताल में भी टकराव की स्थिति बनी रही। भाजपा का आरोप है कि युवा कार्यकर्ता कैंप चला रहे थे, वहां युवा नेता देवव्रत कुनार और संपा राय पर टीएमसी समर्थित अराजक तत्वों ने हमला कर दिया। कैंप में तोड़फोड़ कर कार्यकर्ताओं की पिटाई कर दी। बीसी कॉलेज सामने नव मतदाता जो कैंप चल चलो ओखाने अतर्कित हमला कर तृणमूल आश्रित किछु गुंडा बाहिनी। एखाने आमादेर युव मोर्चार तरफ थेके एकटा ओखाने कैम्पेर आयोजन करा हयेछिलो। एखाने प्रत्येकटा जायगाय हच्छे जायगाय जायगाय हच्छे एई मतो अवस्थाय हठात करे तृणमूलेर आश्रित गुंडा बाहिनी आमादेर युव मोर्चार जे देवव्रत कुनार साधारण सम्पादक आछे युव मोर्चार तार उपर आक्रमण करे এবং তার আঙ্গুলে ধারালো কিছু দিয়ে মারার পর তার আঙ্গুল ক্ষতবিক্ষত হয় আর আঘাত করা হয় মাতৃশক্তির উপরও। वहीं टीएमसी का आरोप है कि भाजपा की ओर से हमला कर समीर अंसारी, राजशेखर कुमार, अर्ध धीवर तथा अशरफ अंसारी की पिटाई की गई। सूचना पाकर हीरापुर थाना पुलिस पहुंची और स्थिति को संभाला। जिला अस्पताल में 6 लोगों ने प्राथमिक जांच कराई है। ওদের মধ্যে কে এসেছিল কিছু নাম জানেন কি? আমি সেটা চিহ্নিত করতে পারিনি। কারা ছিল? বিজেপি ছিল, ওদের এজেন্ডা নিয়ে কিছু নিয়ে ওরা হ্যান্ডবিল দিচ্ছিলেন, সেটা বারণ করতে তারা আমাদের উপর আচানক হাবি হয়ে যান, সেই নিয়ে ঝুট ঝামেলা একটু বাস হয়েছিল। আমরা কোনো রকম ঝুট ঝামেলা চাই না, শান্তিষ্টভাবে আমরা এটাকে বারণ করলাম থামানোর জন্য, কিন্তু সেটা না থামানোর পরে গিয়ে ঝুট ঝামেলাটা চালু হয়, বাস এতটুকু। হ্যাঁ, তারপর প্রশাসন এসে আমাদের কোঅপারেট করেন, ভাবে এখন অবস্থা এখন শান্তিপূর্ণ হয়ে। दुर्गापुर के सिटी सेंटर स्थित कवि गुरु एरिया सेल कोऑपरेटिव स्थित एक आवास में सुबह आग लग गई। इस घटना से इलाके में अफरा तफरी मच गई। बताया जाता है कि जहां आग लगी वहां फ्रिज मरम्मत का गोदाम था। आग के दौरान यहां कई विस्फोट हुए। दमकल की एक गाड़ी मौके पर पहुंची। दमकल कर्मियों ने पुराने रेफ्रिजरेटर स्टोर में लगी आग पर काबू पाया। स्थानीय सूत्रों के मुताबिक यह पुराने फ्रिज और एसी रिपेयर के दुकान है। पड़ोसियों ने सुबह अचानक विस्फोट की आवाज़ सुनी, तभी उन्होंने आकर आग जलता देखा। सुबह 7 बजे इलाके में काले धुएं से भरा हुआ था। स्थानीय लोगों में दहशत फैल गई। लोगों ने दमकल विभाग को बुलाया। दमकल कर्मियों ने आकर काफी मशक्कत से आग पर काबू पाया। आशंका जताई जा रही है कि शॉर्ट सर्किट के कारण आग लगी है। बाइक होती है से मुर्गी मारा गया से दुटो अरे पूरे गेसे दो पूरे गेसे रान्ना घरटा पूरे गेलो পাশে তো ঘর, যদি ঘরে আগুন ছড়িয়ে যেত, পাশে যদি ওই গ্যাস সিলিন্ডার ধরে যেত সব আমরা তো ঘুমোচ্ছিলাম, সবাই মরে যেতাম। আওয়াজ হয়েছে, আওয়াজ হয়ে আমি সঙ্গে সঙ্গে বাইরে ছুটে এসেছি। বাইরে ছুটে এসে উনাকে বললাম মেন সুইচটা ই করে অফ করে ওই সুটান্ত দা ভাড়াটাকে জানেন, উনাকে বললাম মেন সুইচটা অন করে দিতে, অফ করে দিতে। নিচে এসে কি দেখলেন? নিচে এসে দেখলাম পুরো একদম দু তিনবার ব্লাস্ট হয়েছে, ফ্রিজ সারাই করে কবির মান্না আমার নাম জয়দীপ পাল। আপনারই বাড়ি? হ্যাঁ। जब जीवन की हो नई शुरुआत तो श्री बालाजी फैशन है आपके साथ। ब्राइडल एथनिक वेयर के लिए आसनसोल में जाना माना नाम श्री बालाजी फैशन। दुल्हन के लिए खूबसूरत रंगों का लहंगा और आकर्षक गाउन, दुल्हन की बहन को खूबसूरत बनाए लहंगा फ्रॉक, दुल्हे के लिए मान्यवर के विविध रंगों वाले शेरवानी एथनिक वेयर, फैशनेबल मेन सूट से मिले दूल्हे के भाई को नया लुक, वेडिंग और पार्टी के लिए कढ़ाईदार बनारसी और सिल्क साड़ियाँ, तो देर किस बात की, आज ही आए श्री बालाजी फैशन, हर घर की पसंद। जीटी रोड अपोजिट सुभाष सिनेमा आसनसोल। अपना घर का सपना देखने वाले के लिए एसपी ब्रदर्स एंड कंपनी और एपीसी इंफ्रा लेकर आए हैं वृंदावन रेसिडेंसी। आसनसोल जुबली मोड़ से 7 मिनट और सीतारामपुर स्टेशन से 5 मिनट की दूरी पर, हाईवे से सटा हुआ टाउनशिप, एडीडीए से एनओसी, बंगलों के साथ ही शोरूम एवं ऑफिस के लिए कमर्शियल स्पेस, सभी सुविधाओं से संपन्न वृंदावन रेजिडेंसी, बच्चों के लिए गार्डन भी। तो जल्द रजिस्ट्रेशन और प्लॉट विजिट के लिए संपर्क करें
9711559। वृंदावन रेसिडेंसी NH2 शामडी मोड़ इथोरा आसनसोल। जे कहानी शुरू हुई थी 1995 में, जब मैंने लालटो में कदम रखा। यहाँ मिले चार उल्लू दे पट्टे जो लंदन जाना चाहते थे, के साथ मेरी मन्नू। तो जी मेरे लिए तो हो गई मेरी वो गर्ल वाली फ्रेंड। मैं तो धुम चिक पक धुम लुटपुट गया। इस त्योहार के मौसम में श्री जानकी स्टोर लेकर आया है स्टाइलिश परिधानों का विशाल भंडार। साड़ी, लहंगा, सूट पीस या फिर रेडीमेड गारमेंट, शेरवानी, टी शर्ट, जींस, हर तरह के फैशनेबल कपड़ों के लिए पधारे श्री जानकी स्टोर, मुंशी बाजार, आसनसोल। तुम्हारे घर के फर्नीचर बहुत आकर्षक लगता है, लगता है बहुत महंगा है। अरे नहीं, उतने महंगे नहीं, रीजनेबल रेट पर ही लिए। अच्छा आओ मैं तुम्हें अपना दीवान सेट दिखाती हूँ। डिजाइन तो बहुत अट्रैक्टिव है, लगता है क्वालिटी में दम नहीं होगा। कौन कहता है, ये फर्नीचर वर्ल्ड क्लास है, प्योर सगवान के, क्वालिटी दार और टिकाऊ भी। क्या सच में? हाँ, तुम्हें भी फर्नीचर लेना हो तो फर्नीचर वर्ल्ड एक बार जरूर जाना। वहाँ फर्नीचर के एक से बढ़कर एक कलेक्शन, वो भी तुम्हारे बजट में। साथ ही वहाँ फाइनेंस फैसिलिटी भी उपलब्ध है। सच में? तब आज ही अपना हबी को कहूँगी फर्नीचर वर्ल्ड चले। फर्नीचर वर्ल्ड, फर्नीचर लवर्स की पहली पसंद, जीटी रोड शनि मंदिर के सामने, नूरुद्दीन रोड, आसनसोल। आसनसोल नगर निगम के 87 नंबर वार्ड अंतर्गत डामरा और काली पहाड़ी इलाके में माफियाओं द्वारा अवैध कोयला खनन किया जा रहा है। इसके विरोध में बुधवार को आदिवासी समाज के लोगों ने आज आसनसोल दक्षिण थाना प्रभारी से मुलाकात की और उनको ज्ञापन सौंपा। आंदोलनकारियों का कहना है कि वार्ड संख्या 87 के काली पहाड़ी और डामरा इलाके के विभिन्न क्षेत्रों में अवैध कोयला खदान चलाया जा रहा है। उनका आरोप है कि स्थानीय कुछ असामाजिक तत्वों द्वारा यह कोयला खदान चलाया जा रहा है। इससे पहले कभी उन्होंने प्रशासन से अनुरोध नहीं किया था, लेकिन माफियाओं के बढ़ते अत्याचार से तंग आकर वह प्रशासन से अनुरोध कर रहे हैं कि इस खदान को बंद किया जाए। इनका कहना है कि इन अवैध खदानों की वजह से रास्ते की हालात काफी खराब हो चुकी है, लोगों का आवागमन मुश्किल हो गया है, इसलिए प्रशासन से अनुरोध है कि अविलंब इस अवैध खदान को बंद किया जाए। जाति प्रमाण पत्र में गड़बड़ी रोकने समेत विभिन्न मांगों को लेकर पश्चिम बंगाल आदिवासी कल्याण समिति द्वारा राज्यव्यापी अभियान के तहत बुधवार को पश्चिम बर्धमान जिला शासक के माध्यम से मुख्यमंत्री ममता बनर्जी तथा पिछड़ा श्रेणी कल्याण मंत्री को ज्ञापन सौंपा गया। इससे पहले समिति सदस्यों आसनसोल के BNR मोड़ से जुलूस निकाला जो जिला शासक कार्यालय तक गया। आदिवासी कल्याण समिति के राज्य सचिव पार्सल किस्कू ने कहा कि पूरे पश्चिम बंगाल के साथ साथ पश्चिम बर्धमान जिले में भी गैर आदिवासियों को बड़े पैमाने पर ST सर्टिफिकेट प्रदान किया जा रहा है, जिससे आदिवासी समाज के लोग शिक्षा के साथ साथ रोजगार के क्षेत्र में भी वंचित हो रहे हैं। पश्चिम बंगे सकल प्रत्येक ST सर्टिफिकेट, एक ST सर्टिफिकेट बातिल करते हैं, तार एकमात्र दाबी निये आमरा ऐतिहासिक गणविक्षोभ मिचिल एवं गणडेपुटेशन दिच्छि एवं तार किछु क्लज दिएछि जे एई एई टाइटल गुलो ST होते पारे ना, ओगुलो आपनारा सकलेई जानेन, माहातो, माहाता, महान्ति, एरा भूमिज होते पारे ना, सांताल होते पारे ना, ST होते पारे ना। न्यूज प्रहर के प्रायोजक हैं मोबाइल हॉस्पिटल, BN घाटी, वृंदावन रेसिडेंसी, ब्लेस हॉस्पिटल, विघ्नेश्वरा मार्बल, श्री जानकी स्टोर, एब्रोज, आसनसोल नॉर्थ पॉइंट स्कूल, श्री बालाजी फैशन,